हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा डाटा केबल रिपेयर करना। ठीक है, डाटा केबल रिपेयर करना बहुत ही आसान है दोस्तों, बहुत ही आसान है। आप लोगों ने अपने घर में कई डाटा केबल फेंक दिए होंगे, ठीक है, लेकिन आजकल बिल्कुल सिंपल तरीके से डाटा केबल रिपेयर हो जाएगा। ठीक है, देखिए डाटा केबल कभी ख़राब नहीं होता है। जो आगे का ये पिन होता है, ये पिन ख़राब हो जाता है। ठीक है, आपको क्या करना है, सिंपली जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे आपको काट के ये कवर हटा लेना है। ठीक है, कवर हटाने के बाद आपको 10 रुपये का मार्केट से मिलेगा। ठीक है, मार्केट से 10 रुपये का एक डाटा केबल मिल को लाना है और ये यहाँ से चेंज कर देना है। ठीक है, जैसे जैसे वायर लगा हो वैसे आपको चेंज कर देना है। ठीक है, यानी कलर बाई कलर लगा देना है। आपका डाटा केबल बिल्कुल फर्स्ट क्लास काम करने लगेगा दोस्तों। ठीक है, आप इस तरह से अपने घर पे डाटा केबल को रिपेयर कर सकते हैं दोस्तों।